जैसे प्रियंका चोपड़ा इंटरनेशनली आप गई हैं तो आपको मौका मिलता है एक इंटरनेशनल वेब सीरीज करने का, लेकिन उसमें काफी सारे हॉट सीन्स हैं जिसमें मे बी किसिंग सीन्स भी हो सकते हैं लड़कियों के साथ लड़कों के साथ भी. सो आप करेंगी? ऑफ कोर्स, व्हाई नॉट. नाइस. ऑब्वियसली एक अच्छी केमिस्ट्री हम लोग के बीच में एज फ्रेंड्स, जो दैट इज द रीजन आई हैव बीन वेरी कंफर्टेबल आंसरिंग ऑल द क्वेश्चंस दैट यू आस्क्ड. सो थैंक यू सो मच. इन्होंने स्पेसिफिकली बोला एज फ्रेंड्स. हम अब चलेंगे रैपिड फायर की तरफ. ओके, तो आप तैयार हैं? बिल्कुल. पक्का? पक्का. चलिए तो हम अभी रैपिड फायर की तरफ चल रहे हैं. रेडी है रैपिड फायर के लिए? एब्सोल्युटली रेडी. कुछ ऐसे सवाल हम आपसे पूछेंगे, आपको दो सेकंड में आंसर देना है. ओके. ओके, तो चलिए जनाब निधि के साथ हम चलते हैं. ये बताइएगा, प्लीज रेट देम आउट ऑफ 10 एक्टिंग वाइज. अक्षय खन्ना 7. इतना सोचना पड़ा. शाहरुख खान 8. रणबीर कपूर 9.5. ओहो, फेवरेट लगता है. रणवीर सिंह 9.5. एंड शाहिद कपूर 10. ओके, सो 10 फॉर शाहिद कपूर. लगता है फेवरेट आपका ये. नो, आई मीन ही डिड इमेंसिबली अप्रिशिएबल वर्क इन कबीर सिंह, सो आई गेस. ऑफ कोर्स ही डिड. दैट्स व्हाई ही गेट्स अ 10. हु इज द सेक्सीएस्ट बॉलीवुड एक्टर एज पर यू इन बॉलीवुड टुडे? ओके, एंड व्हाई? डू आई हैव ऑप्शंस और? नो, स्ट्रेट आंसर. स्ट्रेट आंसर, सेक्सीएस्ट बॉलीवुड एक्टर, मेल फीमेल, कुड बी एनीवन. मेल. Always, forever, Salman Khan. Salman Khan, ये तो हमें पता है कि बहुत सारी चीजें सलमान खान भी हमें बता चुकी हैं. इसका favorite again. If you get a chance to go on a date with them, how will you react? Ranveer Singh. Ranveer Singh. I'll just be myself, full of energy. Full of energy. Both of us are like, he's also a very energetic man. I'll be also energetic and like. Yeah. Yeah, of course, you definitely are. And interesting conversations, right? Yeah, interesting conversations, some combinations and some masti mazak to ho gayi. Of course. Ranbir Kapoor? Ranbir Kapoor is romantic, so I would like to go on a very nice, sweet candlelight dinner with him, I guess. Okay, Alia Bhatt Sundari hai ye. Varun Dhawan? Varun Dhawan, he's a dancer, so I'd like to go dancing with him, maybe. Yeah. Oh, beautiful. Mm-hmm. Siddharth Malhotra? Siddharth Malhotra. सोचना पड़ रहा है, जल्दी. I'd like to go with him on maybe to a fitness date. Yeah, gym maybe. आयुष्मान खुराना. आयुष्मान खुराना. Maybe a date and a movie. Okay, movie चाहिए क्योंकि आयुष्मान खुराना डिमांड में आजकल. तो definitely दिल की बात कह दी इन्होंने. Suppose you are on an isolated island and you find there are only 3 more people with you. Your partners are Sunny Leone, Mika Singh and Sushant Singh Rajput. What will you do with them? Option. आपको मैं options दे रहा हूँ, उसमें आपको इनको बोलना है, इनके नाम कहने हैं. Romantic conversation with Sushant Singh Rajput. Okay. Walk. Walk with Sunny Leone. Walk with Sunny Leone. Yes. And enjoy surfing. Of course, with Mika Singh. Okay, he's a option. No, because he's very entertaining and you know, I guess he's he loves adventures. Okay. Yeah. So that's why. Yeah, that's nice why. Answers in a safe way. Anyways, have you ever been hit or proposed by any of your fans or actors till date? सच बताएगा इतना सोचो मत. Yes, I have. I mean, I do get. Okay, so I have to clear this out. I do read all the comments, all the messages on my Instagram by my fans and. My fans do ask me if I can go out with them on a date or not. Oh, wow. And about co-actors, yes, a few have. Okay, let's not name them. No, of course not. Okay, we go to the next question. You get a chance to choose between the two. Whom will you choose? Movie with Ayushman Khurana or Karan Johar musical with newbies? I guess I'll choose a movie with Ayushman Khurana because there's more scope of portraying myself as an actor. Okay. Yeah. So, who is the hottest... Who is the hottest amongst them and rate them on 10? Sunny Leone? 10. Deepika Padukone? 9.5. Priyanka Chopra? 10. Parineeti Chopra? 7. And Katrina Kaif? 8. Okay, one last question for you. ये रैपिड फायर के लिए. अगर आपको मौका मिलता है, जैसे प्रियंका चोपड़ा इंटरनेशनली आप गई हैं तो आपको मौका मिलता है एक इंटरनेशनल वेब सीरीज करने का, लेकिन उसमें काफी सारे हॉट सीन्स हैं जिसमें मे बी किसिंग सीन्स भी हो सकते हैं लड़कियों के साथ लड़कों के साथ भी. सो आप करेंगी? ऑफ कोर्स, व्हाई नॉट. नाइस. व्हाई नॉट, आई मीन आई वुड नॉट इवन थिंक ट्वाइस बिकॉज़ सी द लेवल Priyanka Chopra has been working at. If I get a similar kind of an offer, why not? It's a very vast and a very good opportunity, and also the subject is very good. Yeah. Why of not? Course. Yes. So,
10 क्वेश्चंस हमने पूछे हैं आपको, अभी आपको 8 ऑन 10 देंगे हम, कांग्रेचुलेशंस फॉर दैट, वेरी नाइस, वेरी फास्ट आंसर्स एंड बहुत मजा आया आपके साथ में. हम ये एपिसोड आप एंड करेंगे. आपको इस शो पे कैसा लगा ये जरा बताइएगा. आई लव कमिंग ऑन द शो बिकॉज रोहन इज एन ओल्ड फ्रेंड, वी हैव वर्क टुगेदर एंड ऑब्वियसली एक अच्छी केमिस्ट्री हम लोग के बीच में एज फ्रेंड्स, जो दैट इज द रीजन आई हैव बीन वेरी कंफर्टेबल आंसरिंग ऑल द क्वेश्चंस दैट यू आस्क्ड. सो थैंक यू सो मच. इन्होंने स्पेसिफिकली बोला एज फ्रेंड्स क्योंकि तुम्हारी वाइफ भी ये शो देख रही है, तुम्हारी वाइफ को पता है मैं तुम्हारी बहुत अच्छी दोस्त हूं. जी डेफिनेटली. लेकिन बहुत मजा है आपके साथ में. बेस्ट ऑफ लक फॉर योर फ्यूचर एंड आप ऐसी प्रोजेक्ट्स करते रहिए एंड आपको बहुत सारा सक्सेस मिले. हम फिर से मिलेंगे इसी शो पे, इसी सीट पे एंड इस शो के बाद हम आपके साथ डेट पे चल रहे हैं. मैं चल रहा हूँ इनके साथ डेट पे. आई वांट टू गो ऑन अ डेट विद हर नाउ. प्लीज डेफिनेटली डेफिनेटली आई एम गोइंग नाउ एंड एंजॉय योरसेल्फ. बेस्ट ऑफ लक. थैंक यू सो मच. बस ये सक्सेस करते रहिए. थैंक यू सो मच.